नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शैलेश सिंह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एसएस ऑटो केयर। इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर हीरो होंडा का कोई भी बाइक हो, हीरो होंडा हो या हीरो हो, तो उसमें अगर आप टाइमिंग चेन नया डालते हैं और 2-4 दिन में फिर इसकी आवाज़ आने लगती है, तो इसका मेन कारण क्या होता है मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, देख सकते हैं ये फैशन प्लस बाइक है हीरो होंडा का। तो हीरो होंडा में कोई भी बाइक हो, सबका सिस्टम एक ही होता है, टाइमिंग चेन एक ही होता है। दोस्तों, इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन ऑन कर लें। तो मैं आपको चेक करा के दिखाता हूं कि इसकी आवाज़ कैसी है। जिसकी टाइमिंग चेन की ये आवाज़ है, मैं इस चालू करता हूं बाइक। आप सुन सकते होंगे ये कैसा छिक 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 की आवाज़ आ रही है। तो यह आवाज़ मैं आपको ये सुना दिया, ये खिच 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 की आवाज़ आ रही है। टाइमिंग चेन नया है लेकिन फिर भी ये आवाज़ आ रहा है। तो इसमें और क्या कारण होता है मैं आपको ये बता रहा हूँ। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा ये टाइमिंग चेन की तरफ ये कवर है। तो इसके नीचे आप बॉडी में यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक नट है जिसमें टाइमिंग चेन बांसुरी लगा होता है। ये बांसुरी अगर लीक हो जाए या ऊपर प्लास्टिक का कवर लगा होता है वो भी खराब हो जाए, तो जिसके कारण से नया टाइमिंग चेन भी हम डालते हैं तब भी ये आवाज़ करता है। तो ये आज हम इसको खोलेंगे, इस नट को हम खोलेंगे। तो इसके लिए हमें इंजन ऑयल निकालने की ज़रूरत नहीं है। हमें इसमें 14 नंबर की चाबी लगेगी, ये 14 नंबर की। अब इसको हम खोल देते हैं और देखते हैं इसमें क्या हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये नट खुल गया और इसके ऊपर ये स्प्रिंग लगा होता है। ऐसे स्प्रिंग रहता है। ये स्प्रिंग दब जाने के बाद भी ये ऐसा काम करता है, आवाज़ करता है। तो अब इसके अंदर एक लंबा बांसुरी है, उसको हम निकालते हैं और आपको दिखाते हैं ये कैसा है और कैसे इसको चेक किया जाता है। अगर ख़राब हो जाए तो इसको कैसे चेक करते हैं ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो इसको एक पेचकस के सहारे हम इसको धीरे से निकाल लेते हैं। चुप। आप देख सकते हैं ये निकल गया है बांसुरी। तो इसमें एक ऊपर रबड़ की टोपी रहती है जो नहीं है, इसमें गिर चुका है अंदर ही। तो उसकी कोई टेंशन नहीं है, वो इतना खराबी नहीं करता है, लेकिन इस पर टोपी लगा होना ज़रूरी है। अब इसमें एक नॉन रिटर्न भाल्व भी लगा होता है। आप ये इधर देख सकते हैं, ये नॉन रिटर्न भाल्व है। अगर ये भी लीक हो जाए तो तब भी ये साउंड करने लगता है। तो इसको कैसे हम चेक करेंगे मैं आप बता रहा हूँ आपको। थोड़ा सा इसमें पेट्रोल हम लेंगे। यहाँ से हम पेट्रोल लेते हैं। हम ये जो भाल लगा हुआ है इसके ऊपर पेट्रोल डालेंगे। अगर पेट्रोल लीक कर जाता है तो ये भाल खराब है, अगर नहीं लीक करता है तो ये भाल सही है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने ये पेट्रोल ले लिया है इसके अंदर। तो आप देख सकते हैं ये पेट्रोल जो है लीक नहीं कर रहा है, तो ये सही है, भाल सही है। ये बांसुरी जो है ये बिल्कुल सही है। आप देख सकते हैं इसमें पेट्रोल है, आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा। इसमें पेट्रोल बिल्कुल ही खाली नहीं हो रहा है, भरा हुआ है पेट्रोल। तो ये सही है। अब इसमें हम ये रबड़ का ही खराबी था जिसके कारण से आवाज़ कर रहा था, तो इसमें हम रबड़ लगा देंगे तो ये सही हो जाएगा। तो चलिए इसको भी हम लगा कर आपको दिखाते हैं कि कैसे इसको लगाना भी चाहिए। आप देख सकते हैं ये रबड़ ऐसा होगा, ये है रबड़, ये 7 रुपये का आपको मिलेगा छोटा सा रबड़। तो ये रबड़ जिधर ये भाल लगा है उधर नहीं लगानी है, इसके विपरीत साइड ऊपर ये
इस तरह इसको फंसा देना है इसके अंदर। इस तरह आप देख सकते हैं ये लग चुका है रबड़, ये रबड़ लग गया। अब इसको हम अंदर लगाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है स्प्रिंग। तो ये स्प्रिंग छोटा हो जाता है तब भी ये आवाज़ करता है। तो इसको थोड़ा सा इसको लमड़ा लें ताकि ये फिर से टाइट हो जाए। इस तरह थोड़ा सा लमड़ा लेंगे तो ये सही काम करने लगेगा। अब इसमें हम थोड़ा सा भाल के अंदर इसमें इंजन ऑयल डाल देंगे ताकि ये खाली ना चले। इसके अंदर यहाँ पे हम थोड़ा सा इंजन ऑयल डाल देंगे, नीचे भर लेंगे पंप में। एक तरह का पंप है, तो ये हमने भर लिया, इंजन ऑयल इसमें भर लिया। अब इसको आसानी से हम जिधर ये टोपी है ये वाला, इसको हम ऊपर करेंगे अंदर की तरफ। तो इसमें हम आसानी से इसको डाल देंगे। इस तरह आप देख सकते हैं। इसको डालकर और ये जो पतला सिरा है स्प्रिंग का, इसको अंदर हम करेंगे और ये मोटा सिरा जो है वो नीचे हम नट पे रहेगा। इसको अंदर हम डाल देंगे और नट को टाइट करेंगे। स्प्रिंग लगाने में थोड़ा दिक्कत होगा क्योंकि ये बहुत लंबा स्प्रिंग होता है, जगह थोड़ा होता है, इसमें सिकुड़ा कर लगाना पड़ता है। तो इसको ध्यान से लगाएं। ये लगभग 3-4 मिनट हम चलाएंगे, चालू रखेंगे बाइक। अगर इधर इंजन ऑयल आ जाएगा उसके बाद ये आवाज़ सही हो जाता है। आवाज़ सही होने में 3-4 मिनट लगेगा। इंजन चालू करके रखना पड़ेगा। अब आइए मैं इसको चालू करके आपको दिखाता हूँ। थोड़ा टाइम लगेगा इसमें, जब इधर इंजन ऑयल आ जाएगा उसके बाद ये सही आवाज़ सही हो जाएगा धीरे धीरे। देखिए आवाज़ बदल गया है। अब ये थोड़ा बहुत आवाज़ है, ये टाइमिंग चैन के ऊपर की टोपी का है, जो इसको सेट कर देने के बाद ये सही हो जाएगा। वो ऐसी बीमारी हो तो इस तरह ये ठीक किया जा सकता है। तो दोस्तों ऐसा अगर आपको चैन टाइमिंग चैन अगर नया डालते हैं उसके बाद थोड़े दिन बाद ही फिर आवाज़ करने लगता है तो पक्का ये बीमारी होता है। इसको चेक करना जरूरी होता है कि ये सही है या नहीं। अक्सर मैकेनिक लोग डालते हैं तो इसको भूल जाते हैं चेक करना, टाइमिंग चेन डालकर टाइट कर देते हैं। तो इसको ज़रूर चेक कराएं कि ये अगर सही नहीं होगा तो आपको नया टाइमिंग चेन डालने के बाद भी ये काम पूरी तरह नहीं करेगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।